Hi guys, you're watching Dainik Savera Presents Fit with Jen. I'm your host and trainer Jennifer, and welcome to our 3-month COVID recovery program. Corona has taken its toll. With millions falling sick every day, nobody knows when this pandemic will end. अगर आपने भी मेरी तरह कोरोना को फर्स्ट हैंड एक्सपीरियंस किया है तो आप जानते हैं कि ये बैटल आसान नहीं है. ठीक होने के बाद भी ब्रेथलेसनेस एंड फटीग जैसी कई प्रॉब्लम्स हमारा साथ नहीं छोड़ती. After all, your body goes through a lot trying to survive. Corona Recovery Program है आपका one-stop solution to fix all these problems. ये simple to follow regimen specifically designed किया गया है उन लोगों के लिए जो corona से ठीक होने के बाद भी ठीक नहीं है. Easy paced, slow and controlled body movement से ये program आपके stamina को वापस लाने में मदद करेगा. Breathing exercises will improve lung capacity, leaving you feeling stronger and better. Let's get started. So guys, रोज की तरह वर्कआउट को हम शुरू करेंगे कुछ इजी बॉडी वेट मूवमेंट्स के साथ ताकि आपकी बॉडी प्रॉपरली वार्म अप हो जाए. द फर्स्ट एक्सरसाइज इज एल्बो सर्कल्स. वी विल परफॉर्म 8 repetitions ऑन ईच साइड. अगर आप वर्कआउट करते करते बीच में थक जाए, डोंट वरी, टेक अ ब्रेक एंड यू कैन रिज्यूम एज नीडेड. ट्राई टू मेक बिग सर्कल्स. Join your elbows, lift up and circle down. Go at an easy pace. Well done guys, opposite direction, 8 repetitions. And relax. Hamara next exercise hai shoulder stretch. Interlock your fingers, breathe in, lift up, and breathe out and relax. Again, breathe in, lift up, breathe out and relax. Let's do 8 repetitions. Breathe in and relax. Remember to take a deep breath in as you lift your arms up. Hold, breathe out as you relax. And relax. Well done. अब हम करेंगे एक और डायनामिक शोल्डर स्ट्रेच. इंटरलॉक योर फिंगर्स, ब्रिंग देम बिहाइंड योर हेड, स्ट्रेच लेफ्ट एंड राइट, लेफ्ट एंड राइट. इसकी भी हम करेंगे 8 रेपिटिशंस. And relax. अब हम करेंगे कुछ रिस्ट की मूवमेंट्स. लेट्स स्टार्ट विद रिस्ट रोटेशंस, 8 रेपिटिशंस ऑन ईच साइड. वेल डन. ऑपोजिट. Relax. अब हम करेंगे कुछ नेक की मोबिलिटी मूवमेंट्स. लेट्स स्टार्ट विद लेफ्ट टू राइट, 8 रेपिटिशंस.
and relax. Coming up next is neck side bends. Again, 8 reps. And relax. Coming up next is neck nods. Again, 8 reps. Look up and down. Shoulders relaxed, up and down. Breathe in as you lift up. Breathe out as you lower your head down. Breathe in and out. And relax. Ab hum karenge kuch side bend movements. And relax. Next up, guys, single leg knee tucks, 8 repetitions on each side. On the other side. And relax. Again, guys, I'm repeating myself. Agar aap kuch bhi movements karte karte thak jaate hain, please don't worry. Take a break and you can always resume at a later time when you're feeling more relaxed. Our next movement is leg extensions and we will perform it 8 repetitions on each side. Is movement mein is baat ka dhyan rakhein ki knee ko stable rakhne ki koshish karein. And on the other side, same movement, stable knee. And relax. अब हम करेंगे कुछ एंकल की मोबिलिटी मूवमेंट्स स्टार्टिंग विद टो पोलेंथ टू एक्सटेंशंस. मेक श्योर दैट योर लेग इज स्ट्रेट, नी इज लॉक्ड, ड्रॉप एंड पुल. जब आप नीचे ड्रॉप करेंगे आपके शिन्स में आपको एक स्ट्रेच फील होगा एंड पुल स्ट्रेचिंग योर कैफ. Let's do 8 repetitions on each side. And relax. Guys, aaj ki hamari last warm-up movement hai, ankle rotations, 8 circles in each direction. अपने नीज को लॉक्ड रखिए, ट्राई टू मेक बिग सर्कल्स ऑपोजिट डायरेक्शन
एंड रिलैक्स। ये कुछ बॉडी वेट मूवमेंट्स हम रोज़ करेंगे सो दैट योर बॉडी इज़ प्रॉपरली वार्म्ड अप और कोई भी इंजरी के चांसेस ना रहें। अब हम शुरू करेंगे आज के हमारे आसन्स। आज का हमारा फर्स्ट आसन है ऊर्ध्व उत्तानासन, आल्सो नोन एज फॉरवर्ड बेंड। स्टैंड स्ट्रेट, टेक अ डीप ब्रेथ इन, लिफ्ट योर आर्म्स अप एंड कीपिंग योर बैक स्ट्रेट, लोअर डाउन एंड होल्ड। इस आसन को हम 30 सेकेंड्स होल्ड करेंगे। मेक श्योर कि आपकी बैक स्ट्रेट रहे, डू नॉट कर्व योर बैक। आपको अपनी बैक में, हैमस्ट्रिंग्स में एक अच्छा स्ट्रेच महसूस होगा। जस्ट फील दैट एंड मेंटेन योर पोजिशन। एंड रिलैक्स। We will repeat this one more time, Urdhav Uttanasana or forward bent pose. Take a deep breath in and keeping your back straight, lower down and relax. हमारा अगला आसन है भद्र आसन और ग्रेशियस पोज। सिट कंफर्टेबली ऑन द मैट, होल्ड योर फीट, पुल इट एज क्लोज टू द बॉडी एज यू कैन ब्रिंग, कीपिंग योर बैक स्ट्रेट एंड होल्ड दिस पोजिशन। And relax. Bhadra Asan ko hum fir se repeat karenge for 30 seconds. Make sure that your back is straight and your feet are as close to the body as you can bring. Interlock. Push your knees down, back straight and hold. This is Bhadra Asan, also known as the gracious pose. And relax. हमारा अगला आसन है सुप्त कपोटासना और सुपाइन पिजन पोज। इसके लिए आप अपनी बैक पर लेट जाएं। क्रॉस वन लेग, अपनी आर्म्स को लेग के बीच में से थ्रेड करके अपनी तरफ पुल करें। होल्ड द पोजिशन फॉर 30 सेकेंड्स। And relax. Let's repeat it on the other side. Supt Kapotasan or the supine pigeon pose.
relax. फाइनली गाइज आज का हमारा लास्ट आसन है भुजंगासन और कोबरा पोज. लाई डाउन इन द प्रोन पोजिशन. कीप योर हैंड्स अंडरनीथ योर शोल्डर्स एंड योर हील्स टुगेदर. टेक अ डीप ब्रेथ इन, लिफ्ट अप एंड होल्ड. इसे हम एक बार रिपीट करेंगे भुजंग आसन और कोबरा पोज. हील्स टुगेदर, एल्बोज हाफ बेंट, शोल्डर्स रिलैक्स्ड एंड होल्ड. Relax. So guys, ये थे हमारे आज के चार आसन. अब हम करेंगे कुछ ब्रीदिंग एक्सरसाइजेस. हमारी फर्स्ट ब्रीदिंग एक्सरसाइज है भ्रामरी प्राणायाम. इस प्राणायाम को हम अप टू 5 मिनट्स तक इजिली रिपीट कर सकते हैं. फॉलो माई लीड. कीप योर 3 fingers ऑन योर eyelids, इंडेक्स फिंगर ऑन योर forehead. और अपने तम से अपने ears को बंद कर लें. टेक अ डीप ब्रेथ इन थ्रू द नोज अंटिल योर lungs आर फुली inflated. ब्रीद आउट थ्रू द नोज मेकिंग अ humming साउंड लाइक द बी. इस प्राणायाम को आप इजीली अप टू 5 मिनट्स तक रिपीट कर सकते हैं. और अगर आप थक जाएं तो आप बीच में ब्रेक भी ले सकते हैं. हमारी आज की लास्ट ब्रीदिंग एक्सरसाइज है अनुलोम विलोम प्राणायाम. इसे नड़ी शोधना भी कहते हैं. स्टार्ट विद योर राइट हैंड थंब ऑन योर राइट नॉस्ट्रिल. टेक अ डीप ब्रेथ इन विद योर लेफ्ट नॉस्ट्रिल. यूज योर मिडल एंड रिंग फिंगर. Block your left nostril. Breathe out with your right nostril. अब right nostril से सांस अंदर करेंगे और left nostril से सांस बाहर छोड़ेंगे. In from the left, out from the right. इस प्राणायाम को आप 5 to 10 minutes तक इजिली रिपीट कर सकते हैं. इस प्राणायाम को आप इजीली 5 या 10 मिनट्स तक रिपीट करें. और अगर आप थक जाएं तो प्लीज़ बीच में ब्रेक ज़रूर ले लें.
सो गाइज, ये थी हमारी आज की मूवमेंट्स एंड आई होप दैट यू आर नॉट टू एग्जॉस्टेड. रिमेंबर, कंसिस्टेंसी इज द नेम ऑफ द गेम हियर. इट्स अ मैराथन, नॉट अ स्प्रिंट. सो टेक इट ईजी एंड लेट योर बॉडी डू इट्स हीलिंग. प्लीज सब्सक्राइब टू द दैनिक सवेरा यूट्यूब चैनल फॉर कटिंग एज फिटनेस चैलेंजेस. हैप्पी हीलिंग.